नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त वीरेंद्र आपके मनपसंद यूट्यूब चैनल विक्टोरियस व्यू में आपका स्वागत करता हूं। आज हम बनाने जा रहे हैं एग ऑमलेट, वो भी माइक्रोवेव में, माइक्रोवेव बाउल में। बहुत ही इजी और सिंपल ब्रेकफास्ट रेसिपी है दोस्तों। ये केवल 2 मिनट में आपका ब्रेकफास्ट रेडी हो जाएगा। इसके लिए मैं आपको जो ज़रूरी इंग्रेडिएंट्स हैं वो बताता हूँ। सबसे पहले इसके लिए सबसे पहले हमें ज़रूरी है 2 एग अपने, एक भी यूज़ कर सकते हैं आप, एक माइक्रोवेव बाउल। इस बाउल में मैंने पहले से ही थोड़ा सा मिर्च, टमाटर और प्याज काट के रखा हुआ है थोड़ी मात्रा में। ब्लैक पेपर या रेड चिली भी यूज़ कर सकते हैं आप इसकी जगह। थोड़ा आपका सॉल्ट, नमक, और थोड़ा चाट मसाला थोड़ी मात्रा में, ये अपनी टेस्ट के हिसाब से आप डाल सकते हैं। इसके अलावा चीज़ भी आप यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा मेल्टेड बटर। ये सभी इंग्रेडिएंट्स की हमें आवश्यकता है। तो मैं जल्दी से देर न करते हुए आपको बताता हूँ। इससे पहले मैं आप सभी से निवेदन करना चाहूँगा दोस्तों कि आप हमारे जो YouTube चैनल है उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे कि आपको हमारे जो भी नए वीडियोज़ हैं वो मिलते रहें समय से। ये जीरा मसाला भी है थोड़ा बहुत, आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। सबसे पहले मैं इसमें थोड़ा सा अपना ब्लैक पेपर डालता हूँ। थोड़ा साल्ट टेस्ट के अनुसार, थोड़ा चाट मसाला, या आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं जितने आपको मात्रा में चाहिए। मैं ब्लैक पेपर में ही ऑमलेट खाना पसंद करता हूँ। आप चाहें तो रेड चिली भी यूज़ कर सकते हैं इसकी जगह। थोड़ा सा बटर मेल्टेड या ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं। डाल दूंगा मैं इसमें, थोड़ा मिक्स कर लेंगे हम इसे सभी चीज़ों को। अब इसमें मैं आपके एग, 2 एग वो डाल देता हूँ। माइक्रोवेव बाउल की जगह आप माइक्रोवेव सेफ मग भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेता हूँ। जितना आप इसे मिक्स करेंगे उतना ही अच्छा आपका ऑमलेट बनेगा। ये मैंने इसे मिक्स कर लिया है, अच्छी तरह से फेंट लिया है। अब मैं इसे माइक्रोवेव में डालूंगा 2 मिनट के लिए। माइक्रोवेव को मैंने पहले से ही प्रीहीट किया हुआ 1 मिनट के लिए। अब मैं इसे बाउल को माइक्रोवेव में रख देता हूँ। अब इसे मैं केवल 2 मिनट के लिए 160 डिग्री टेम्परेचर पे रखता हूँ। 1.5 से 2 मिनट के अंदर ये रेडी हो जाएगा आपका। चेक कर लेते हैं हम इसे एक बार। ये देखिए दोस्तों, आपका टेस्टी और यमी ऑमलेट, बाउल ऑमलेट केवल 2 मिनट में तैयार है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, आपका टेस्टी और यमी ऑमलेट तैयार है।
मेरा आप सभी से निवेदन है कि अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब व शेयर जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे कि आपको यम्मी डिशेस हमेशा मिलते रहें। धन्यवाद आपका।